दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कुकर खांसी यानी काली खांसी के बारे में जानेंगे। क्या होती है काली खांसी, उसके लक्षण क्या हैं और इसके आयुर्वेदिक उपाय क्या है। दोस्तों, बदलते मौसम और हल्की सर्दी होने पर जुकाम के साथ खांसी आना आम है, लेकिन कई बार खांसी लगातार होती रहती है और लंबे समय तक रहती है। अगर खांसते समय आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही हो और साथ में अजीब सी आवाज़ आने लगे तो यह काली खांसी के लक्षण हो सकते हैं। यह एक गंभीर समस्या है जिसके कई दुष्परिणाम हो सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे काली खांसी के बारे में। आइए पहले जान लेते हैं कि आखिर काली खांसी होती क्या है। दोस्तों, काली खांसी एक जीवाणु संक्रमण है। इस संक्रमण के कारण अनियंत्रित खांसी और सांस लेने में तकलीफ होती है। इंग्लिश में काली खांसी को पर्टुसिस और वुपिंग कफ के नाम से जाना जाता है। यूँ तो काली खांसी का संक्रमण किसी को भी हो सकता है, लेकिन इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित नवजात और बच्चे होते हैं। खांसने की वजह से शिशुओं के लिए खाना पीना और यहाँ तक कि सांस लेना भी कई बार मुश्किल हो जाता है। तो चलिए अब जानते हैं काली खांसी के कितने चरण होते हैं। दोस्तों, इसका पहला चरण है, यह स्टेज 1 से 2 सप्ताह तक रह सकता है। इसे कैटरल भी कहा जाता है। इस दौरान नाक बहती रहती है, छींकें आती हैं, कम ग्रेड का बुखार और कभी कभी खांसी आती है। यह पहले चरण में आम सर्दी की तरह लगती है, लेकिन बाद में खांसी ज़्यादा होने लगती है। और इसका जो दूसरा स्टेज है, ये 1 से 2 महीने का रह सकता है। इसे पैरामेक्सिल भी कहा जाता है। इस स्टेज में खांसी अधिक होती है और खांसते वक्त काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आने लगती है। इस दौरान उल्टी भी हो सकती है और पीड़ित शरीर में थकावट महसूस कर सकता है। और जब इसका तीसरा स्टेज है दोस्तों, यह 7 से 20 दिन तक रह सकती है। इसे कॉन्वलेसेंट यानी रिकवरी चरण कहा जाता है। इस दौरान उपचार की मदद से बीमारी धीरे धीरे बेहतर होती है। तो आइए अब जानते हैं काली खांसी के लक्षण क्या हैं। दोस्तों, बहती नाक, दर्द के साथ पानी से भरी लाल आँखें, हल्का बुखार, खांसी, खांसते वक्त आवाज़ आना, सामान्य अस्वस्थता, एपनिया यानी सांस लेने के दौरान ठहराव आना, सामान्य सर्दी के लक्षणों के 3 से 7 दिन बाद सूखी खांसी का होना, खांसी के दौरान या बाद में उल्टी आना, थकावट का एहसास होना, निमोनिया, नाक, आँख या मस्तिष्क में रक्तस्राव और हर्निया का बढ़ना। दोस्तों, यहाँ इस बारे में जानना भी जरूरी है कुछ शिशु काली खांसी के दौरान बिल्कुल भी नहीं खांसते हैं। इसके बजाय शिशुओं का सांस लेने में तकलीफ होती है और उनका रंग नीला पड़ने लगता है। तो आइए जानते हैं अब इसके घरेलू उपचार के बारे में, जिसकी सहायता से आप काली खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहला उपाय है लहसुन। इसमें आपने लहसुन की 3 से 4 कलियां लेनी है और साथ में शहद। लहसुन की कलियों को कुचलकर रस निकाल लें। इसके बाद लहसुन से निकलने वाले रस का सेवन करें। स्वाद के लिए आप इसमें शहद भी मिला सकते हैं। दोस्तों, लहसुन में एलिसिन कंपाउंड पाया जाता है, जिसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भरपूर होते हैं। लहसुन के कारण इसी गुण के कारण काली खांसी के बैक्टीरिया के खिलाफ इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, अदरक के 1 से 2 छोटे टुकड़े लेने हैं और स्वाद के अनुसार शहद। अदरक का पेस्ट बना लें। पेस्ट से अदरक का रस निकालें और इसका रोजाना सेवन करें। इसमें स्वाद के लिए आप आधा चम्मच शहद मिला सकते हैं। अदरक एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर है और साथ ही अदरक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से लड़ने का काम करता है। इसी बैक्टीरिया के कारण काली खांसी होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल काली खांसी के घरेलू इलाज के लिए किया जाता है। तीसरा उपाय है दोस्तों हल्दी। इसके लिए 1 चम्मच हल्दी और 1 गिलास गर्म दूध। 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी डाल लें और चम्मच की मदद से हल्दी को दूध में अच्छी तरह मिलाएं। इसका 1 हफ्ते तक या खांसी ठीक होने तक रोजाना सेवन कर सकती हैं। हल्दी में भी एंटीबैक्टीरियल एजेंट होते हैं। इसका इस्तेमाल सर्दी, जुकाम, खांसी और अन्य श्वास संबंधी समस्या के लिए किया जाता है। इसलिए काली खांसी के दौरान इसे बतौर घरेलू उपचार प्रयोग में लाया जा सकता है। तुलसी के पत्ते। आपने तुलसी के कुछ पत्ते लेने हैं, काली मिर्च के कुछ दाने लेने हैं और शहद की कुछ बूंदें। तुलसी और काली मिर्च को बराबर मात्रा को एक साथ पीस लें। अब इस पेस्ट में थोड़ा सा शहद मिला लें। अब इसकी छोटी छोटी गोलियां बनाएं। दिन में 4 बार इस गोली का आपने सेवन करना है। तुलसी में एंटी वायरल, एंटी प्रोटोजोल और एंटी फंगल गुण होते हैं।
और साथ ही तुलसी में स्वास्थ्य को बढ़ावा देने वाले गुण भी पाए जाते हैं। इसलिए आयुर्वेद में तुलसी का इस्तेमाल प्राचीन काल से खांसी जुकाम के इलाज के लिए किया जाता रहा है। तुलसी के इन्हीं औषधीय गुणों के कारण तुलसी और इसके तेल को काली खांसी के उपचार में भी प्रयोग में लाया जा सकता है। दोस्तों, अजवाइन 1 गिलास पानी लेना है, 50 ग्राम अजवाइन और अजवाइन के तेल की 4 से 5 बूंदें आपने पानी में अजवाइन डाल देनी है। इसके बाद इसे अच्छे से उबाल लें। अजवाइन से निकले पीले पानी को आप पी लें। अजवाइन के तेल की कुछ बूंदों के मिश्रण को अपनी छाती और पीठ पर रगड़ें। गर्म पानी में अजवाइन के तेल को डालकर इसकी भाप भी ले सकते हैं। अजवाइन में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुणों से भरपूर होती है। बैक्टीरिया से लड़ने की क्षमता की वजह से इसका इस्तेमाल काली खांसी को ठीक करने के लिए किया जा सकता है। दोस्तों, बादाम 6 से 7 बादाम और आधा चम्मच मक्खन। बादाम को रात भर के लिए पानी में भिगो कर रख दें। अगली सुबह उन्हें पानी को अलग से करके बादाम को मक्खन के साथ ग्राइंड कर लें। अब इस मिश्रण का सेवन करें। आप इसे खांसी ठीक ना होने तक पी सकते हैं। बादाम के छिलके में मौजूद पॉलीफेनोल्स जीवाणुरोधी गुणों के लिए जानी जाती है। यह काली खांसी के कारण ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से लड़ने में सहायक होती है। दोस्तों, नींबू, इसके लिए आपने आधा नींबू लेना और 1 गिलास पानी और शहद। 1 गिलास पानी में आधा नींबू निचोड़ें, अच्छे से घोलकर इसे पी लें। स्वाद के लिए आप इसमें आधा चम्मच शहद भी डाल सकते हैं। नींबू और शहद दोनों ही जीवाणुरोधी होते हैं जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन पर प्रभावी रूप से काम करते हैं। इसके अलावा शहद और नींबू का इस्तेमाल गंभीर खांसी की स्थिति में किया जा सकता है, जिसका लाभकारी प्रभाव काली खांसी पर भी पड़ता है। हालांकि इस पर अभी और शोध की आवश्यकता है। दोस्तों, प्याज, 1 मध्यम आकार के प्याज का रस या प्याज का टुकड़ा और 1/4 चम्मच शहद। प्याज को आप भूनकर शहद के साथ खा सकते हैं या फिर वैकल्पिक रूप से आप प्याज के रस को शहद में मिलाएं और कुछ घंटों के अंतराल में इस मिश्रण का 1 चम्मच सेवन करते रहें। भुने हुए प्याज के साथ शहद का सेवन करने से खांसी ठीक होती है और बलगम भी गले से निकल जाती है। दरअसल प्याज एंटीबायोटिक गुण से समृद्ध होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल काली खांसी को कम करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, ये थे वो उपाय जिनकी सहायता से आप काली खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जरूर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आगे भी हम आपके लिए ऐसी स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर आते रहेंगे, तो जुड़े रहें मेडिया अपडेट्स के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।